मैं हूँ ऋषि, आपका व्लॉगर बंदर। आज मैं आपको अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा एडवेंचर दिखाने जा रहा हूँ, केदारनाथ की यात्रा। यह देखो, नदी पार कर रहा हूँ। अरे, ये पुल तो बड़ा मजेदार है और ये ऊंचे ऊंचे पहाड़, बस मेरी पूंछ फिसलते फिसलते बची और लो, मैं पहुंच गया केदारनाथ। दोस्तों, ये जगह कितनी शानदार है। क्या आपको दिख रहा है मंदिर का नजारा? बस मेरी ये वीडियो देखकर इंसानों ने मुझे स्टार बना दिया। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये व्लॉगिंग पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब